एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज की जो वीडियो होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा एक हटके वीडियो होने वाली है। सो टाइम इज़ अराउंड 3:30 बज चुके हैं और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मुझे इस बाइक को लिए हुए 2 साल हो चुके हैं, लेकिन मैंने कभी भी इस बाइक से आज तक एक टॉप स्पीड रन नहीं किया है। मैंने इस बाइक को 1 या फिर 2 बार 100-110 तक चलाया हुआ है, लेकिन उससे ज़्यादा मैंने कभी भी इस बाइक को स्ट्रेच नहीं किया है। सो मैंने यूट्यूब पे 1-2 वीडियो देखी हैं कि जावा 42 की स्पीड अराउंड 140 तक चली जाती है, लेकिन मुझे नहीं लगता इस बाइक की स्पीड जो है वो 140 तक जाने वाली है। मुझे मैक्सिमम इस बाइक की जो स्पीड है अराउंड 120-125 तक जाएगी। सो आज मैं इस बाइक का टॉप स्पीड रन करने वाला हूँ। सो आप वीडियो एंड तक देख लेना, आपको पता चल जाएगा कि जावा 42 ये मेरा 2020 का वर्जन है। दिस इज़ द BS4 वर्जन, BS6 वर्जन नहीं है ये। सो इस बाइक की टॉप स्पीड कितने जाने वाली है आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। जैसे कि देख सकते हैं दिस इज़ द NH9 हाईवे। सो टॉप स्पीड रन करने में हाईवे पे आया क्योंकि सिटी में आपको पता ही इतना ज़्यादा ट्रैफिक होता है कि टॉप स्पीड रन नहीं हो पाएगा। सो सिटी से मैं इतनी दूर आया हूँ एक टॉप स्पीड रन करने के लिए, तो डेफिनेटली आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट गियर। तो मेरे उस पर काफ़ी अच्छी वाइब्रेशन हो रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं 80 100 120 बहुत ही ज़्यादा विंड ब्लास्ट लग रहा था, इसलिए 120 पे जाने ले जा पाया बाइक। सो जैसे ही एक एम्प्टी स्ट्रेच मिलता है तो और इस बाइक का टॉप स्पीड रन हम कंटिन्यू रखने वाले हैं। टॉप स्पीड रन को फिर स्टार्ट। तो 125 से बिल्कुल भी ये बाइक आगे नहीं जा रही है। सो जैसे कि आपने देखा 125 से बिल्कुल भी आगे नहीं जा रही थी और विंड ब्लास्ट इतना ज़्यादा लग रहा था कि मैं और आगे ज़्यादा कंटिन्यू नहीं करना चाह रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा अजीब सा विंड ब्लास्ट लग रहा है और बाइक भी थोड़ी इधर उधर वॉबल हो रही है। एक आगे एक एम्प्टी स्ट्रेच मिल गया था, तो मैंने सोचा एक बार और इस बाइक का टॉप स्पीड रन करके देखते हैं। तो इस बार जो इस बाइक का टॉप स्पीड रन आया वो अराउंड 140 से थोड़ा ही नीचे रह गई थी ये बाइक, तो अराउंड 138 तक ये बाइक चली गई थी। सो और बहुत ज़्यादा विंड ब्लास्ट लग रहा था और मेरे उसमें भी अच्छी खासी वाइब्रेशन होने लगती है 130 के बाद। सो यस, ये थी वीडियो। इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो अराउंड 135 से 138 के बीच में निकल के आ रही है। सो 140 नहीं पहुँच पाती है बाइक। तो जैसे कि आपने देखा इस बाइक का जो टॉप स्पीड रन है, इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो अराउंड 138 तक गई है। तो मुझे पर्सनली नहीं लग रहा था कि इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो 138 तक चली जाएगी। मैंने सोचा था 120-125 के बाद ये बाइक बिल्कुल नहीं जाने वाली, लेकिन जैसे ही मैंने थोड़ा आगे लीन फॉरवर्ड करा तो शायद से एरोडायनेमिक्स इस बाइक के और ज़्यादा इंप्रूव हो गए, तो ये बाइक आराम से 138 तक चली गई। सो इससे पहले वाला जो मैंने टॉप स्पीड रन करा था इसमें ये बाइक 125 गई थी, उसमें मैं थोड़ा ऐसे आगे लीन ऑन था, लेकिन मैं पूरा ऐसे नहीं हुआ था लीन, बिल्कुल ऐसे जो हो जाते हैं। सो सेकंड टॉप स्पीड रन में मैं पूरा लीन हो गया था, इस वजह से इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो आपको 138 तक देखने को मिल गई। सो यस, तो जैसे कि आपने देखा मैंने इस बाइक का टॉप स्पीड रन किया है। सो जब मैंने इस बाइक का टॉप स्पीड रन करा 80-90 तक इस बाइक की स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन जैसे ही 100 या फिर 120 तक ये बाइक पहुंची इस बाइक में, यस आपको भले ही लगता होगा कि इस बाइक का काफ़ी अच्छा वेट है। सो इस बाइक का वेट यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा होगा। सो इस बाइक का वेट काफ़ी अच्छा है, लेकिन स्टिल इस बाइक में वॉबलिंग की इश्यू आती है। जैसे ही आप इस बाइक को 100 या 110 के ऊपर लेके जाते हो इस बाइक में वॉबलिंग होती है।
सो मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप इतनी ज़्यादा टॉप स्पीड करें। मैं तो घर से काफ़ी ज़्यादा दूर आया था और बिल्कुल जहाँ मुझे एम्प्टी स्ट्रेच मिला वहीं मैंने इस बाइक को स्ट्रेच करा। सो इस बाइक में येस डेफिनेटली इस बाइक की हाइट भी स्टेबिलिटी इतनी कोई खास नहीं है। 80 to 90 तक आराम से काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी इस बाइक में बनी रहती है, लेकिन उससे अगर आप अबव स्पीड करना चाहते हैं तो इस बाइक की स्टेबिलिटी थोड़ी वॉबल होने लगती है। बाइक फ्रंट एंड इस बाइक का थोड़ा ऐसे वॉबल होने लगता है, और जो इवन जो मिरर्स भी है उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन देखने को मिलती है। पीछे का कुछ भी दिखाई नहीं देता, बहुत गंदी तरीके से वाइब्रेट होते हैं। सो बस ये थी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड एज ऑलवेज रेव हार्ड रेव फ्री, बाय।